Hello students, how are you? I hope you are good bachcho. So today I am Seema Tokas with you with new interesting chapter which name is bachcho Elephant Feast. So let's begin the chapter bachcho. First we will start from the learning objectives. Students can identify, locate, infer, interpret and synthesize information in factual text. Co-curricular activities, science and GK बच्चों. So about the chapter में बच्चों, this lesson is about what happens to animals when their shelters and food are disturbed by humans. And thinking skills में दिए गए हैं बच्चों क्वेश्चंस जिसमें है can you recognize these places? What are they for? And fill in the blanks के अंदर दिया गया है बच्चों all living things need shelter, all living things also need food. So let's get started बच्चों. चैप्टर स्टार्ट करते हैं. Now read. The children snuggled up to grandma. It was story time and grandma had lots of interesting stories to share. Tell us about your favorite forest stories, grandma, said Isha. Yes, said Neil. And the one about the tiger. No, tell us one of our elephant stories like the one about the newborn elephant calf that made you fall, or the one about the wild elephant that rubbed its back against your house and you thought it was an earthquake. Were you frightened, grandma? Oh yes, I was. Well, I will tell you an elephant story which will show you how intelligent these animals are. They are also very organized and caring creature. तो बच्चों यहाँ पर बच्चे अपनी दादी माँ से बोल रहे हैं स्टोरी सुनाने के लिए और बोल रहे हैं हमें अच्छी अच्छी स्टोरी सुनाओ जो कुछ ही फॉरेस्ट एनिमल से रिलेटेड हो या फिर टाइगर की स्टोरी सुना दो. तो यहाँ पर नील भी बोलता है हाँ हाँ सुनाओ कोई फेवरेट अपनी स्टोरी शेयर करो दादी माँ. देन यहाँ पर बोलती है अच्छा ठीक है. देन टेल अस वन ऑफ योर एलिफेंट स्टोरीज और कोई भी अपनी एलिफेंट की स्टोरी सुना दो जैसे कि आपने सुनाया था न्यू बॉर्न एलिफेंट काफ के बारे में कैसे और एक एलिफेंट जब वो अपनी रब कर रहा था अपनी बैक को और आपको लगा था कि अर्थक्वेक आ गया था. एंड वर यू फ्राइटेंड ग्रैंडमा? तो बोलती है हाँ हाँ ऐसा हुआ था और मैं डर भी गई थी. वो थी एलिफेंट स्टोरी विच विल शो यू हाउ इंटेलिजेंट दीज एनिमल्स आर. और आपने स्टोरी से पता लगता है कि किस तरह से जो एनिमल्स होते हैं बच्चों कितने इंटेलिजेंट होते हैं. दे आर ऑल्सो वेरी ऑर्गेनाइज्ड एंड केयरिंग क्रिएचर्स भी होते हैं. लॉन्ग अगो व्हेन योर ग्रैंडपा वाज अ फॉरेस्ट ऑफिसर ही वाज सेंट टू बैंगदोबी. इट वाज अ फॉरेस्ट आउटपोस्ट नियर द सिलीगुड़ी एट द फोर्ट हिल्स ऑफ द हिमालयाज and this area is known as the Doos which means doe. देन काफ़ी टाइम पहले की बात है जब ग्रैंडपा जो थी फॉरेस्ट ऑफिसर थी और उनको भेजा गया था बगदूबी में और एक फॉरेस्ट आउटपोस्ट के लिए जो था सिलीगुड़ी के पास में ही फुट हिल्स पर ऑफ द हिमालयस पर. और ये एरिया जाना जाता था डोर्स के बारे में. इसका मतलब होता है बच्चों डो टू द माउंटेन्स मीन्स डोर टू द माउंटेन्स का मतलब क्या हुआ बच्चों कि यहाँ पर जगह को बोला गया है. दोराज का मतलब क्या होता है yes due to the mountains. He was sent there to the checkouts when the peoples living there called the elephant menace. और जो वहाँ पर लोग रहते थे जो भी बच्चों भेजे जाते चेकआउट वगैरह के लिए उन लोगों को जो वहाँ पे रहने वाले थे उनको बोला जाता है एलिफेंट menace. Then wild elephants were wandering into rice fields and eating up the crops at night. The night guards tried to scare off the hungry beasts, but the elephants were not easily frightened. Your grandpa went out to inspect the place. और बच्चों जंगली हाथी जो होते हैं वाइल्ड एलिफेंट वो इधर उधर घूम रहते थे राइस फील्ड में. उनको खा जाते थे क्रॉप्स को रात में आकर और वो उनको कोशिश करते थे ताकि वो डर जाए लेकिन वो डरने वालों में से नहीं थे. एंड ग्रैंडपा वेंट आउट टू इंस्पेक्ट दैट प्लेस. सो व्हाट वाज द ऑक्यूपेशंस ऑफ ग्रैंडपा और ग्रैंडपा का क्या ऑक्यूपेशन था बच्चों वो भी यहाँ पर शेयर करेंगे. Then he found that a large part of the forest had been cut down. Only a very narrow stretch of the old forest area remained and the elephants lived there. Elephants need a big place to live in and also a lot of food. The people had taken these away. How would you feel if your home was taken away and you didn't have enough to eat? Very bad of course, said Neil. देन वहाँ पर बच्चों लार्ज पार्ट ऑफ फॉरेस्ट
फाउंड होता था, काटा जा रहा था, और बहुत सारा नैरो स्ट्रेचेस भी थे ओल्ड फॉरेस्ट के अंदर, काफ़ी एरिया रह गए थे, एलिफेंट्स वहाँ पर रहते थे वहीं पर, और एलिफेंट को नीड थी बच्चों एक बड़े बड़े प्लेस की, जहाँ पर वो बड़े प्लेस में रहते थे, उनके पास ज़्यादा खाना भी होना चाहिए, और लोग उनको हैड टेकन दीज अवे, हाउ वुड यू फील इफ़ योर होम। और जैसे बच्चों फॉरेस्ट को काटा जा रहा था, तो क्या होगा, इसका मतलब उनसे उनका घर छीना जा रहा है, तो कैसा लगे अगर आपसे कोई आपका घर छीने, तो बच्चे बोलते हैं कि यस वेरी बैड ही लगेगा ऑफ कोर्स। Then well the white elephants kept getting hungrier and the hungrier, and they also became angry. A hungry animals is also angry animal. Once they even chased a man down through the forest road and broken off the wall of the house in search of food for their little ones. तो बच्चों कोई भी जो एलिफेंट होता है, एलिफेंट बोल सकते हो या कोई भी एनिमल हुआ, वो जो भूखा होगा तो उसको गुस्सा ही आएगा, तो जो हंग्री एनिमल्स होते हैं वो एंग्री एनिमल बन ही जाते हैं। And they even chased a man down to the forest road and broke a wall of the house in search of food. तो यही करेंगे, वो घरों में आते थे, इधर उधर दीवारों को तोड़ने लग जाते थे। सो खाने की तलाश में बच्चों वो घरों की दीवारों को भी तोड़ देते थे। क्वेश्चन भी दिया गया है बच्चों, इसको देखेंगे। Who appeared at the granary early once morning? Then उसके बाद बच्चों, not far from the village there was an old granary where the farmers stored their grains till they could sell it to a merchant. Early one morning an elephant clearly the leaders of the herd elephant and appeared for the granary. After looking around for a while, it returned to its herd. A little later, two men and who was on their way to granary saw the herd moving towards the granary in an almost military order. The alarmed men speedily climbed a banyan tree and hid themselves among its leafy branches. They watched the elephants. और यहाँ पर आ गए थे सभी एलिफेंट्स बच्चों ग्रेनरी की तरफ, जहाँ पर वो पूरा स्टोर करके रखते थे ग्रेन्स को। जो गांव के लोग थे ना बच्चों, तो वो अपने ग्रेन्स को स्टोर करते थे ताकि वो मर्चेंट को बेच पाए, और बेचने के लिए वो स्टोर रख देते। तो इसलिए यहाँ पर पहुँच गए थे अब एलिफेंट, और एलिफेंट के जो हेड होते हैं वो आ जाता है आगे आगे, और सारा एलिफेंट का झुंड आते जा रहा है बच्चों। और यहाँ पर अलार्म्ड हो जाते हैं मैन स्पीडली तरीके से, और बेनियन ट्री पर चढ़ जाते हैं, देन अपने आप को छिपा लेते हैं लीफी ब्रांचेस के अंदर, और सभी एलिफेंट्स को देखने लग जाते हैं क्या कर रहे हैं। द wall of the granaries were thick and strong, but the elephant seems to have a plan. One elephant went around it and almost as if was inspecting it. One of the largest elephant of the herds then took up a position at one corner of the granary. और बच्चों यहाँ पर जो वॉल थी ग्रेनरी की वो काफ़ी थिक थी और स्ट्रॉन्ग बनी हुई थी। अब एलिफेंट्स के दिमाग में भी तो ये प्लान चल सकता है ना बच्चों कि किस तरह से इसको जल्दी से तोड़ा जाए, और यहाँ पर पूरा इंस्पेक्ट करते हैं। तो जो सबसे लार्जेस्ट एलिफेंट होता है हर्ड में से ही, वो देखने लग जाता है और अपनी पोजीशन को ले लेता है एट वन कॉर्नर ऑफ द ग्रेनरी। देन बच्चों एंड स्टार्टेड कर देते हैं पाउंडिंग्स द वॉल्स विद इट्स टस्क। व्हेन इट वाज टायर्ड अनदर टुक इट्स प्लेस एंड देन अनदर टिल सेवरल ब्रिक्स गिव अवे। और यहाँ पर बच्चों एक के बाद एक वहाँ पर ईंटें जो हैं वो गिराने लग गए थे। एंड ओपनिंग वाज मेड एंड सून अनलार्ज दे had made a hole big enough for an elephant to enter. The herd divided itself into groups of 3 or 4 since only a few could find room inside. Then one by one each group entered the granary to face to the paddy. और बच्चों उन्होंने होल को काफ़ी बड़ा कर लिया था कि आराम से एक एलिफेंट जा सकता था, और वो एंटर कर देते हैं और डिवाइड हो जाते हैं ग्रुप में 3 और 4 पार्ट्स में। Then only a few could find room inside. One by one हर एक ग्रुप एंटर करता है ग्रेनरी में to feast on the paddy. When one group had eaten all it could, its place was taken by another. One of the elephants stood sentinel at a distance. After all the elephants had feasted to their fullest, and sentinels and trumpeted loudly, and the herd rushed off into the forest. और बच्चों एक के बाद एक एलिफेंट ने अपना पेट भरा, और फिर जब सबका पेट भर गया और वो अपने फॉरेस्ट की तरफ लौट जाते हैं। Wow, grandma, said Isha, that just like an army raid. Yes, said grandma. As told you before, elephants are very intelligent creatures, also very caring, protective, and completely unselfish and unselfish animal too. Then grandpa कहती है अच्छा, और ईशा भी बोलने लग जाते हैं अरे ये तो आर्मी रेड की तरह हो गया, आर्मी रेड जैसे डालती है वैसे हो गया। तो बोलते हैं हाँ वैसा ही था, और एलिफेंट को तुम क्या समझते हो, काफ़ी इंटेलिजेंट क्रिएचर है वो, केयरिंग भी है, प्रोटेक्टिव भी है, कम्प्लीटली अनसेल्फिश एनिमल्स भी कहा जाता है। तो ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है बच्चों। चैप्टर से रिलेटेड देख लेते हैं यहाँ पर एक्सरसाइज भी।
देन ये है बच्चों चैप्टर से रिलेटेड एक्सरसाइज, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्विक लर्निंग के अंदर, गिवन बिलो आर द इवेंट्स फ्रॉम द स्टोरी, द ऑर्डर ऑफ द इवेंट्स इज मिक्स्ड अप एंड मेक दिस इन करेक्ट ऑर्डर। तो यहाँ पर बच्चों आपको दिए गए हैं कुछ सेंटेंसेस, आप इनको जो इवेंट्स हैं बच्चों स्टोरी के, ठीक है, आप वन बाय वन इनको अरेंज करेंगे और यहाँ पर अरेंज करते हुए आप इनको करेक्ट ऑर्डर में राइट डाउन करेंगे, ठीक है। तो वन बाय वन सबसे पहले क्या हुआ था स्टोरी में, क्योंकि हमने पूरी स्टोरी अभी पढ़ी है, तो पहले क्या हुआ फिर क्या हुआ, इस तरह से इन स्टेप्स को राइट डाउन करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों जिसमें आपको करना है रीड द फॉलोइंग एक्सट्रैक्ट्स एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, जिसमें हम रीड आउट कर लेते हैं फर्स्ट पैराग्राफ को। लॉन्ग अगो व्हेन योर ग्रैंडपा वाज अ फॉरेस्ट ऑफिसर, ही वाज सेंट टू द बगदोबे, इट वाज अ फॉरेस्ट आउटपोस्ट नियर द सिलीगुड़ी एट द फुटहिल्स ऑफ द हिमालयाज। दिस एरिया इज नोन एज द Doors, and which means door to the mountains. It was sent there to check out what the peoples living there called the elephant menace. So what was the grandpa sent? तो ये बताना है बच्चों ग्रैंडपा कहाँ भेजा गया था उनको, तो वहाँ भेजा गया था बच्चों एक फॉरेस्ट ऑफिसर्स थे, तो उनको भेजा गया था सेंट टू बागदोबी के अंदर। देन ये राइट डाउन करेंगे और इसका आंसर, तो बच्चों रिमेनिंग क्वेश्चंस के भी आंसर आप राइट डाउन करेंगे। सो आंसर द गिवन क्वेश्चंस ऑन द बेसिस ऑफ द लेसन आप देंगे बच्चों। व्हाट वाज द एलिफेंट मिनेस, तो ये बताना है एलिफेंट मिनेस क्या था बच्चों। एलिफेंट मिनेस वो होते थे जो वहाँ पर लोग रहते थे, ठीक है, तो उनकी देखभाल करते थे, क्रिएचर्स थे, तो उनकी देखभाल करने के लिए जो यहाँ पर फॉरेस्ट ऑफिसर्स होते थे या जो भी बच्चों भेजे जाते थे उनको ही एलिफेंट मिनेस का नाम दिया गया था। यहाँ पे रिमेनिंग क्वेश्चंस के भी आंसर बच्चों देते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आर होम टूर के अंदर, जिसमें आप करेंगे वर्ड बिल्डिंग और यहाँ पर है ऑक्यूपेशंस। सो रीड द गिवन सेंटेंसेस। एग्जांपल है अ सेनिनल कीप्स गार्डनिंग, अ मर्चेंट बाइज एंड सेल्स गुड। सो फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट वर्ड्स फ्रॉम द बॉक्स। तो जिस तरह बच्चों एग्जाम्पल में दिखाया गया है कि हम यहाँ पर जो गार्डनिंग करते हैं तो उनको सैनिटेरियन और मर्चेंट किसे बोला जाता है, जो बायर्स और सेल करते हैं गुड्स को उनको। तो यहाँ पर भी बच्चों ये ऑक्यूपेशंस के नाम हैं, आपको राइट डाउन करने। एंड डैश स्टडीज स्टार्स, जो स्टार्स की स्टडी करते हैं उनको क्या बोला जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कॉफियर्स या फिर क्यूरेटर्स, एस्ट्रोनॉमर्स, कन्फेक्शनर, फॉरेस्ट ऑफिसर्स या फिर स्टेशनर। तो इस तरह से आप ढूंढेंगे और फाइंड आउट करते हुए राइट डाउन करेंगे बच्चों। नेक्स्ट दिया गया बच्चों कम्युनिकेशन स्किल्स के अंदर, जिसमें आप कम्युनिकेट करने वाले हैं। देयर आर मैनी थिंग्स दैट वी कैन डू टू सेव द नेचुरल होम्स ऑफ द एनिमल्स, सो सम आइडियाज आर गिवन बिलो। तो यहाँ पर दिए गए हैं बच्चों कुछ आइडियाज कि इस तरह से हम अपने फॉरेस्ट को, नेचुरल होम्स जो एनिमल्स के हैं उनको सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो ये सब आइडियाज़ आप फॉलो करेंगे और लिख देंगे बच्चों, ग्रुप बनाएंगे 4 और इस पर डिस्कस करेंगे इस आइडियाज़ को, क्या ये सही है, करना चाहिए हमें, नहीं करना चाहिए। तो डेफिनेटली करना चाहिए बच्चों, क्योंकि सभी पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है फॉर सेविंग द नेचुरल थिंग्स। नेक्स्ट है बच्चों राइटिंग स्किल्स। सो राइटिंग स्किल्स में बच्चों आपको लिखना है एक पैराग्राफ। और एलिफेंट्स आर नोन फॉर देयर इंटेलिजेंस एंड केयरिंग एटीट्यूड्स, कैन यू नेम 2 एनिमल्स दैट आर नोन फॉर देयर हार्ड वर्क एंड यूनिटी, टेक हिंट फ्रॉम द पिक्चर्स, सो राइट 10 लाइन्स ऑन द सच एनिमल्स यू लाइक। देन बच्चों यहाँ पर दिया गया है यूनिटी को लेकर, आप इसी पर 10 लाइन्स लिखेंगे। ये एंड से रिलेटेड है और ये बच्चों एनिमल से रिलेटेड। तो यहाँ पर आप देखेंगे किस तरह से इनकी यूनिटी है और कैसे ये काम करती है। देन ग्रामर राइट के अंदर बच्चों टॉपिक जो हमें कवर करना है, दिस इज द एडजेक्टिव। फर्स्ट यू हैव टू अंडरलाइन द एडजेक्टिव्स इन द गिवन सेंटेंसेस। फॉर एग्जाम्पल द एलिफेंट्स आर वेरी ऑर्गेनाइज्ड एंड केयरिंग क्रिएचर्स। सो एडजेक्टिव क्या है बच्चों यहाँ पर, सो यहाँ पर है केयरिंग। क्रिएचर कैसे है बच्चों, केयरिंग है, सो केयरिंग इज द एडजेक्टिव फॉर दिस सेंटेंस। इसी तरह औरों में भी फाइंड आउट करना है सेंटेंसेस में और यहाँ पर अंडरलाइन करेंगे। एंड नेक्स्ट इज द फन टाइम बच्चों। An animal is called the endangered if it is in danger of disappearing completely from the earth. Here is the list of some animals and birds that are endangered. Then white rhinoceros हो गया, leopard है, then sometimes tiger है, leatherback turtles and bald eagles, ivory-billed woodpecker. So why do you think animals become endangered? तो ये भी बताना है बच्चों एनिमल के बारे में कि एनिमल कैसे खतरनाक होते हैं और पढ़ते हैं इनके बारे में। देन बच्चों क्वेश्चन है इससे रिलेटेड, एंड व्हाई डू यू थिंक एनिमल्स बिकम अनडेंजर्ड? आप क्यों सोचते हैं कि जो एनिमल हैं वो काफ़ी खतरनाक भी होते हैं? सो विजिट करेंगे इन वेबसाइट्स पर, सर्च करेंगे इन्फॉर्मेशन को इस टॉपिक पर और फिर इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके आपस में डिस्कस भी करेंगे इस फन टाइम के अंदर। तो ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है बच्चों। चैप्टर को पढ़ेंगे, रीड आउट करेंगे, देन समझते हुए जो एक्सरसाइज है चैप्टर से रिलेटेड बच्चों यू हैव टू कंप्लीट दोज।